हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं शिंजनी और मेरे चैनल ग्लैम एंड ब्यूटी में आप सभी का फिर से बहुत बड़ा सा स्वागत है। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो है ग्लैमिगो बॉक्स जून मंथ का 2018 जून का ग्लैमिगो बॉक्स का आज वीडियो बनने वाला है। और ये है हम लोग का 2018 का जून ग्लैमिगो बॉक्स। बहुत ही नाइस ऑरेंज कार्डबोर्ड पैकेजिंग है और उसमें एक ऐसा प्रिंटेड एक वुमन का पिक्चर है जो कि बबल गम फुला रही है, आप देख सकते हैं। और लिखा हुआ है आई एम नॉट रेगुलर स्त्री। येस, आई एम नॉट रेगुलर स्त्री। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि नॉट रेगुलर स्त्री तो कुछ मतलब रेगुलर प्रोडक्ट्स नहीं मिलने वाले हैं, कुछ डिफरेंट प्रोडक्ट्स ही मिलने वाले होंगे। बहुत ही हाई क्वालिटी का पैकेजिंग, मैग्नेटिक ओपनिंग है यहाँ पे। और सबसे अच्छी बात मैं यही बोलूँगी कि 2 महीने से मैं बहुत ज़्यादा अपसेट थी क्योंकि ग्लैमिगो बॉक्स का टाइमिंग्स को लेके इतना लेट आ रहा था। ग्लैमिगो बॉक्सेस 12 तारीख, 13 तारीख, 14 तारीख हो जा रहा था, बट इस बार अमेजिंगली ये 7th को मेरे पास पहुँच गया। और या आज 8 है और आज मैं ये वीडियो बना रही हूँ। तो चलिए देख लेते हैं कि क्या क्या है इस बॉक्स में। इस बार 2300 का प्रोडक्ट्स मिले हैं। अगर ग्लैमिगो आपको सब्सक्राइब करना है तो मैं छोटा सा इन्फो दे देती हूँ। अगर ग्लैमिगो सब्सक्राइब करना है तो www.glamigo.com में जाके आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। वहाँ पे 3 मंथ, 6 मंथ, 12 मंथ और इंडिविजुअल 1 मंथ का भी प्लान्स अवेलेबल है। तो शुरुआत करते हैं, इसको खोल लेते हैं। पहले यहाँ पे लिखा हुआ है बी बोल्ड और इटैलिक नेवर रेगुलर। और शुरू में मिल जाते हैं 3 कार्ड्स। सब कुछ बहुत वेल पैकेज्ड था पर मैं सब खोल खाल के देख चुकी हूँ, इसीलिए ऐसा हो चुका है। 3 कार्ड में जो फर्स्ट कार्ड है ये ब्लॉसम कोचर एरोमा मैजिक का है। प्राउड ग्लोइंग स्किन पार्टनर एफबीबी कलर्स फेमिना, इसका एक कार्ड है। और इसमें आपको 20% ऑफ मिलता है aromagic.com से। इसके कुछ वाउचर कोड है और टर्म्स एंड कंडीशंस है जिसको आप पढ़ सकते हैं। और अगर आप कुछ शॉपिंग करेंगे, ओके 799 का शॉपिंग करेंगे तो आपको 20% डिस्काउंट मिलेगा। एंड ये ऑफ़र अगस्त तक ही वैलिड है, 31 अगस्त 2018 तक ही वैलिड है। उसके बाद एक कार्ड है स्टोर इन 25 डिग्री टेम्परेचर वर्थ परफ्यूम इन इज रिच इन कोका बटर ऑयल्स एंड बीज वैक्स विच स्टार्ट मेल्टिंग इन हीट। ओके, सो एक ऑर्गेनिक परफ्यूम है जो कि आपको स्टोर करना है 25 डिग्री के नीचे। ओके, और ये है मेन कार्ड जिसमें पूरे प्रोडक्ट्स इन्फॉर्मेशन है। तो चलिए इसी से शुरुआत करते हैं। इस बार का जो थीम है वो है डेट रेडी। तो फर्स्ट जो है लॉन्च प्रोडक्ट है एक, और वो है जर्मनी, इटाली, फ्रांस, लक्समबर्ग फॉर्मुलेटेड मेकअप रेंज फ्रॉम बेला वॉस्टे, जिसका प्रोडक्ट है लिप कॉन्टोर किट और प्रोडक्ट का प्राइस 1149। ओह माय गॉड। और ये प्रोडक्ट नेक्स्ट मंथ से मार्केट में अवेलेबल होने वाला है। वाओ, आई लव दिस पैकेजिंग। मतलब क्या पैकेजिंग है दोस्तों, सो क्लासी। बेला वॉस्टे इतना क्लासी पैकेजिंग है। और ये अल्टीमेट लिप कॉन्टोर सेट। इसमें लिप कॉन्टोर सेट मतलब इसमें है आपका एक लिप लाइनर है और एक लिपस्टिक है। तो ओ माय गॉड, आई एम सो एक्साइटेड। ओके, इसका जो लिप शेड है इसका नाम है, ये 07 है, इन्फ्लेम्ड लिपस्टिक है ये। और इसमें 4.2 ग्राम का प्रोडक्ट है और एक लिप लाइनर है। लिप लाइनर भी काफ़ी स्लिम सा, काफ़ी क्लासी सा है। और ये कलर जो है यही कैप पे आप देख सकते हैं इसको। लिप लाइनर का आपको मैं पिगमेंटेशन दिखा देती हूँ। बहुत ही अमेजिंग पिगमेंटेशन है और ज़बरदस्त कलर है ये भी। और कलर्स के काफ़ी सारे ऑप्शंस थे, आप उसमें से जो चाहे चूज़ कर सकते हैं। मैंने ये कलर चूज़ किया, मुझे काफ़ी अच्छा लगा ये कलर। और एक ही स्वाइप में आप देखिए कितना सुंदर ये कलर मैंने अभी लगा के रखा है। बहुत अमेजिंग कलर है एंड लव दिस प्रोडक्ट। एंड आई मस्ट से इसका जो पैकेजिंग है वो भी काफ़ी अच्छा क्वालिटी का पैकेजिंग है। बहुत लॉक सिस्टम जो है ना बहुत बहुत अच्छा है। यहाँ पे बहुत स्मूथली ये चीज़ लॉक होता है, मुझे बहुत अच्छा लगा लॉक सिस्टम। कुछ लिपस्टिक का लॉक सिस्टम अच्छा नहीं होता तो खुल जाता है बैग में, बट ये आप कितना भी इसको हिला ले, आप देखिए कितना भी कुछ कर ले, ये बहुत अच्छा लॉक सिस्टम है। इसके बाद है जो प्रोडक्ट वो है लव पोशन सॉलिड परफ्यूम, जिसका प्राइस है 1000 रुपीज़। और ये एक ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है और
ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि सॉलिड परफ्यूम है और फ्रेगनेंस थोड़ा बहुत ही सूदिंग सा फ्रेगनेंस है और ये सॉलिड परफ्यूम है। आप देखिए कुछ इस तरह का प्रोडक्ट है। इसको आपको थोड़ा टेम्परेचर 25 डिग्री के नीचे आपको रखना है। अगर आपके घर में हमेशा एसी चलता है अगर, तो आप घर में मतलब अपने रूम में इसको स्टोर कर सकते हैं। अदरवाइज़ अगर एसी नहीं चलता या फिर अगर आपके एरिया बहुत ही ज़्यादा, आपके एरिया में टेम्परेचर हाई है, तो इसको आप फ्रिज में स्टोर करा करिए, वो बेटर ऑप्शन है। एंड मैं इसको अभी तक यूज़ नहीं की हूँ, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ इसको। मुझे इस तरह का प्रोडक्ट काफ़ी प्रॉमिसिंग लग रहा है क्योंकि एक सॉलिड परफ्यूम एंड काफ़ी हर्बल वाला फीलिंग आ रहा है, ऑर्गेनिक वाला फीलिंग आ रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। उसके बाद है आई एम 100% फ्री फ्रॉम केमिकल्स, येस दैट्स व्हाट, एरोमा मैजिक का कॉफ़ी स्क्रब है। ये आई गेस सैम्पल साइज़ है बट इसका प्राइस है 75 रुपीज़ एंड इसको 10 मिनट स्किन में रखना है एंड देन स्क्रब करके धो लेना है। सैम्पल साइज़ है बट बहुत छोटा नहीं है। आई थिंक 4-5 बार आराम से यूज़ आ जाएगा। एंड लास्ट जो प्रोडक्ट है वो है सेशा हेयर ऑयल जो कि 130 रुपीज़ का है। मैंने इसका काफ़ी नाम सुना है और पता नहीं ये एक्चुअली इफ़ेक्टिव है कि नहीं, बट इस प्रोडक्ट को मुझे ट्राई करने मिल गया तो मैं डेफिनेटली इसको ट्राई करके आपको रिव्यू शेयर करूँगी। होपफुली इससे मुझे अच्छा इफ़ेक्ट मिले और अगर मिलेगा तो ज़रूर आपको रिव्यूज़ देखने को मिलेंगे। और इसी के साथ मेरा ग्लैमिगो बॉक्स एम्प्टी हो चुका है, आप देख सकते हैं। इंडियाज़ नंबर 1 ब्यूटी सब्सक्रिप्शन बॉक्स लिखा हुआ है एंड इस बॉक्स को अब हम लोग कोई स्टोरेज पर्पज़ में यूज़ कर सकते हैं। मेरे घर में लिटरली ग्लैमिगो बॉक्स काफ़ी सारे हो चुके हैं और मैं उसको सीरियस नोट पे स्टोरेज पर्पज़ में यूज़ करती हूँ। तो ख़त्म हो गया आज का ग्लैमिगो बॉक्स। प्रोडक्ट्स बहुत अमेजिंग सारे मिले हैं, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ एक्चुअली। और लिपस्टिक और ये जो लिप लाइनर मिले हैं ये तो मेरा बहुत फेवरेट हो चुका है। और इसी के साथ इस वीडियो को ख़त्म कर देते हैं एंड मुझे आप बताइएगा आपको मेरे वीडियोस कैसे लग रहे हैं। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और बहुत सारे नए वीडियोस आने वाले हैं मेरे चैनल पे। बाय बाय, टेक केयर।